डीजी पीडीएम इरफान अली काठिया का कहना है कि पंजाब में सैलाब से अब तक 39 लाख अफराद मुतासिर हुए हैं। 51 अमवात हो चुकी हैं। 3972 देहात ज़ेर आब आ चुके हैं और इस वक्त भी 3,11,000 क्यूसेक्स गंडा सिंह पे हमें रिसीव हो रहा है और यही पानी फिर नीचे हेड सलेमान की और हेड इस्लाम की तरफ बढ़ रहा है। हेड सलेमान की पे भी पिछले 72 घंटे से 1,40 से 50,000 क्यूसेक्स, इस वक्त 1,41,000 क्यूसेक है जो पानी का बहाव है। और इस वक्त जो हेड इस्लाम, विहाड़ी और हासिलपुर के संगम पे हमारा हेडवर्क है, वहाँ पे 1,02,000 क्यूसेक्स का पानी ये गुजर रहा है और ये पानी अब नीचे बहावल नगर, बहावलपुर और अपने इस रवायती रास्ते से होता हुआ बिल आखिर पंजरत के मुकाम पे पहुंचेगा। पंजाब में अनफॉर्चुनेटली इस वक्त तक तकरीबन 39 लाख लोग इन मौजाजात के जो रहायशी हैं वो किसी न किसी फॉर्म में इस सैलाब से, पंजाब की तारीख के सबसे बड़े सैलाब से मुतासर हो चुके हुए हैं। अब तक की जो लेटेस्ट डेथ्स हैं वो डेथ टॉल अनफॉर्चुनेटली इस वक्त 51 डेथ्स हो चुकी हैं। तकरीबन 13,42,638 जानवरों को महफूज मुकामात तक ट्रांसपोर्ट किया गया। 25 अजला पंजाब के वो मुतासर हो चुके हुए हैं। 4,000 मौजाजात मुतासर हो चुके हुए हैं।